आप देख रहे हैं खबर टुडे, नजर हर खबर पर। नमस्कार, आप देख रहे हैं खबर टुडे और मैं हूं आपके साथ कंचन। आज देश में कोरोना वायरस जैसी महामारी फैली है। इसी बीच 26 मार्च को कुदरत का कहर आंधी तूफान और पानी की शक्ल में किसानों के ऊपर आया, जिससे कई किसानों की फसलें कटी थी, वो गीली हो गई और कई संतरों के बगीचों में से संतरे हवा तूफान की वजह से गिर गए। किसान आज बहुत ही ज्यादा परेशान है इस लॉकडाउन की वजह से। कोई भी व्यापारी उनके संतरों के बगीचे खरीदने नहीं आ रहे हैं। एक एक किसान के खेतों में लाखों रुपए का संतरा लगा हुआ है। वहीं किसानों ने सरकार से मांग की है कि इस लॉकडाउन की वजह से किसानों की हालत बहुत ज्यादा खराब है। सरकार कोई ना कोई रास्ता निकाले और हमारे इन बगीचों को तोड़वाने का कष्ट करे, या खुद सरकार इन बगीचों को खरीदे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम लोगों को आत्महत्या करने पर मजबूर होना पड़ेगा। यही हम तमाम किसान भाइयों की मांग है। संतरे खरीदे व्यापारी आए। अच्छा, मंडियाँ बंद है क्या है? व्यापारी आपके पास में आ रहे कि नहीं आ रहे हैं संतरे खरीदने के? कोई नहीं आ रहे। अच्छा, तो लॉकडाउन की वजह से मतलब लाखों रुपए का आपको संतरों के अंदर किसानों को नुकसान है? अच्छा। बिल्कुल व्यापारी तो आज नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल नहीं आ रहे हैं व्यापारी जी। हाँ, हम व्यापारी का इंतजार कर रहे हैं और व्यापारी तो बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं और माल कर रहे हैं। अभी कल रात में बहुत पानी गिर रहा है, गड़े भी गिरे हैं, पक भी गए माल। व्यापारी भी नहीं आ रहे हैं। अच्छा, आप भी परेशान हैं? मैं भी परेशान हूँ। बगीचा ने उखड़ गया, व्यापारी कोई नहीं आ रहा। कहाँ तक परेशानी हो तो कहीं योजना तो खानी चाहिए। अच्छा, या तो शासन खरीदे या व्यापारियों को पहुँचाए, ये चाहते हैं आप? व्यापारी को पहुँचाए। हाँ साहब, हमारी मंडी चालू करे संतरे की तो हमारे संतरे बिक जाए। आप देख रहे हैं खबर टुडे, नजर हर खबर पर।